नमस्कार दोस्तों, ये है जॉन डीयर का चमन 05 ट्रैक्टर। 63 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर है, 3 सिलेंडर के साथ और 1628 के टायर हैं इसमें। 650-20 के फ्रंट टायर हैं इसके अंदर और सिंगल एक्टिंग के साथ। फ्रंट से आप लोग देख सकते हैं, बहुत ही शानदार है ट्रैक्टर भी। यहाँ से आप देख सकते हैं लुक बहुत ही अच्छी दे रखी है। यहाँ पे ग्लास लगा रखे हैं और उसके साथ वाटर सेपरेटर है जो 63 हॉर्स पावर का ट्रैक्टर बना रखा है, तो आप देख सकते हैं। और टायर थोड़े से आगे वाले बड़े दे रखे हैं, पीछे वाले तो चलो 16 के आने चाहिए इस 63 हॉर्स पावर के अंदर। और ओवरऑल लुक आपको दिखा देता हूँ एक बार। बैक साइड से पीछे फ्यूल का टैंक रखा है, इसमें डबल डिस्ट्रीब्यूटर दे रखा है। लिफ्ट सेंसिंग आपको मिल जाएगी, इसके साथ वही जॉन डीयर वाली लाइटें इसके अंदर आपको मिलेंगी। और यहाँ पे चाबी के लिए लॉक दे रखा है। यहाँ पे डिफरेंशियल दे रखा है, बाकी गियर दे रखे हैं इसमें। 4 ABCD स्पीड बना रखी हैं। तो ऊपर चढ़ के जैसे देखते हैं ट्रैक्टर पर, तो यहाँ पर ऊपर चढ़ने के लिए ज़बरदस्त स्पेस दे रखा है, बहुत ही खुला स्पेस है इसके अंदर। यहाँ पे क्लच हो गई, डबल क्लच, ये PTO के लिए हो गया। यहाँ पे सीट में बैठने के लिए जो साइडों में दोनों साइड बैठने के साथ हाथ टेक सकता है, कंफर्टेबल बना रखे हैं मतलब। और यहाँ पे पार्किंग गियर के साथ रिवर्स और 3 गियर हैं। स्पीड ABCD 4 बना दी। बाकी नीचे बोतल लगा रखनी है तो यहाँ पर जगह है। और एडजस्टेबल स्टीयरिंग यहाँ पर बना रखा है, देख सकते हैं आप। इसको आप उठा के एक हाथ से और स्टीयरिंग को एडजस्ट कर सकते हैं। ये इसकी मीटर की लुक होगी। ये इसकी रेस दे रखी है, हाथ वाली रेस। और ये क्लच भी बिल्कुल ज़्यादा जोर नहीं लगाना पड़ता। इस साइड के ब्रेक हो गए। साइड शिफ्टिंग, ओरिजिनल साइड शिफ्टिंग है यहाँ पर। और सिंगल एक्टिंग है यहाँ पर। ग्राउंड क्लियरेंस अच्छी दे रखी है ट्रैक्टर में, ग्राउंड क्लियरेंस इसकी ठीक है। प्रेशर दे रखा है इसके अंदर, प्रेशर से उठ जाता है। डीजल का भी दे दिया। हाँ, ये डीजल का होता है। ये हवा को ठंडा करता है। अच्छा, हवा को? हाँ, ये हवा को ठंडा करता है। ऑयल को ठंडा ये करता है ऑयल वाला भी? हाँ, ऑयल कूलर ये होता है। अच्छा अच्छा, ठीक है। और 3 वो दे रखे हैं कूलिंग के सिस्टम इसके अंदर। ये नया सिस्टम देखिए। और ये ऑयल कूलर, वाटर सेपरेटर और सारी चीज़ें यहाँ पर देख सकते हैं। इंजन 3 सिलेंडर है। पावर ब्रेक के साथ में पावर ब्रेक है। ऑयल मस्ट तेल में डूबे हुए डिस्क ब्रेक होते हैं ये। अच्छा हाँ, ऑयल मस्ट ब्रेक तो बाकी लोगों के अपने नहीं है। ठीक है। और इसके गियर के अंदर ही हैंड ब्रेक है। अच्छा, यहाँ पे जो पार्किंग का दे रखा है सिस्टम, तो यहाँ पे इसको हंगा ला के इधर खींच दो। हंगा ला के नहीं है हंगा तो ला के ना ऊपर बैठ के नहीं लगता ना। अच्छा, नीचे खड़े तो आइडिया नहीं अपने। हाँ, तो फंक्शन तो बहुत दे रखे ट्रैक्टर के अंदर। ये हवा को ठंडा करता है सर।